I think I've been raised by a queen. Then how will I not be attracted to somebody who has those values? ये लोखंड वाला का नोलन कहाँ से आया है? लोखंड वाला का oh my god that is a poo. Oh, oh, oh. अरे लेकिन ऐसी अफवाह मैंने सुनी है कि मार्च में हो रहा है कुछ मेरा नाम ही करण अफवाह कुंद्रा है मैं जहाँ जाता हूँ मेरे बारे में अफवाहें शुरू हो जाती हैं अभी अभी तो अभी यूज्ड टू हो गया है टेलीविजन के चॉकलेट बॉय से लेकर अ रियलिटी स्टार टू अ सुपर होस्ट टू नाउ जस्ट द नेशंस हार्टथ्रॉब करण थैंक यू बहुत अच्छा लगा ना इंट्रो अच्छा था मैं तो लाइव ही हूँ चॉकलेट यार अरे सो स्वीट ओरिजिनल चॉकलेट बॉय हुआ वेल ये इंटरव्यू हमें बहुत टाइम से करना था मुझे याद है लास्ट ईयर आफ्टर बिग बॉस आई स्पोक टू तेजू एंड मैं उनके घर गई थी और हमने बातें की और तब से यू नो उसके बाद हम मिले भी हैं And we met in informal settings. Yes. लेकिन finally मेरे show पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. Thank you so much. I remember telling Tejaswi also. I said, Tejaswi, this interview, you were so much yourself. You know, and that was one of our, you know, best interviews. Yeah. Thank you so much. Thank you. Now you have to do better. Pressure's oh, yeah. on you. No, can't compete with her. She's got too much energy. You know, of course, आज हम मिले हैं तेरे इश्क में घायल के लिए. Yes. It starts, of course, on the 13th of February, and you guys have to watch it on Colors. It's an interesting format because ये Monday to Wednesday रात के 9 से 10 बजे एक घंटे का एपिसोड लोग देखने वाले हैं. And there's been a lot of chat around it on social media. Of course, social media पर तुम राज करते हो, so let's not even go there. It's an obvious. लेकिन do you call this your return to television? क्या ये सही होगा? I definitely can. है ना? Yes, because you know it's been such a long while. Fiction. Fiction, exactly. And this is huge. तेरे इश्क में घायल is something that you can call. A mega project for television right now. Yeah. We've been working on it since the end of August, and I've done a couple of films जिसमें हमने इतना pre-production नहीं किया जितना हमने इश्क में घायल के लिए किया. We used to be called पहले भेड़िया था फिर इश्क में घायल now it's तेरे इश्क में घायल. So lots of hard work gone into it, lots of money, lots of money gone into it. It's scary. You know, because when you see the set, I remember, so we were shooting in Uttarakhand. So वहाँ पे हमने पहले scale देखा, फिर मैं जब यहाँ आया मुंबई हमने you know थोड़ा इधर उधर shoot किया. Then first day at the set, and I was like, I entered the set. It was all black, you know, covered because mostly it's night. Night, बिल्कुल. So yeah. I entered and I saw my house and I was like, oh. Okay, then खत्म नहीं हो रहा है मतलब ऐसे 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 जा रहा है so and then I entered I was like okay so this really really this is massive yeah you know you आप लोग फोन करते हैं बताते हैं कि we doing something big so you don't आप realize नहीं करते हैं जब तक चीजें actually you know शुरू होने सामने नहीं आती हैं तब तक so yes you can definitely say that you know this is something worth come back on the especially on the fiction genre amazing yeah. you know I just realized ki tumhare is rishte ke sath 14 saal ho gaye yes hai na to sabse yes. pehle congratulations thank you I think you'd be in the right position to actually say ki scale kitna bada hai kyunki tumne jab shuruaat ki thi I will never forget that story of course fans ko ye kahani pata hai jalandhar ke call center ka ladka facebook par एकता कपूर को अपने फोटोज भेजते हैं और वहां से शुरुआत होती है द लेजेंड ऑफ करण कुंद्रा की इट्स अमेजिंग कितनी मोहब्बत है कि फैंस के लिए आज भी ओके कितनी मोहब्बत है पहले बता दो ओह माय गॉड आई थिंक द द यू नो इट इज मैं कभी कभी सोचता हूँ कि 14 साल हो गए हैं उस शो को एंड अगर कोई 20 साल का था जब वो शो देख रहा था तो वो आज 34 साल का है एंड दे स्टिल You know, talking about it. I go to places. I meet people. वो बोलते हैं but you know that show of yours कितनी मोहब्बत है It's still doing so well. In and I'm not. वो कितनी languages में गया है वो कितनी countries में गया है I got mobbed in Egypt because of that show. Wow. मैंने अपने आप को Arabic में बात करते हुए देखा show में and you know they come to, पहले आते थे वो south बोलते थे मेरे को समझ में नहीं आता then I realized my character name in different countries is different. I think that is one crazy Revelation. show yeah, yeah it's yeah. still I mean still if I go on my twitter on my mentions to 10 tweets mein se abhi bhi ek ya do tweets kitni mohabbat ki hi hoti hai it's yeah. amazing which is why I said that this is such an interesting time to talk to you because ye jo show hai ye
it's also presenting you in this sort of interesting sort of tarika, right? Because yes. I don't think ye jo werewolf ka jo genre hai, yeah. wo television par kabhi explore hua hai. Nahin, werewolf nahin is hai. Hamara ek aisa folklore jo television pe nahi explore kiya gaya. Junoon dekhi thi while growing up? Yeah. Puranmashi ki raat. Yes. Are you transforming as well? Ye hoga? So we've sort of not, humne thoda sa, you know, kept a lot of those things not primarily into the show. Okay. The backbone of the show, of course, is the love story. It's a Bilkul. Love story. It's a love triangle. Bilkul. And they're very, very interesting characters. You know, all three of them. Yes, yes. And so, you'll see a lot of, obviously, you know, the VFX. This show is a delight visually. I don't think Indian television pe itni sundar raat dikhne wali hai jitni isme dikhne wali hai. Kya baat hai. It's just mind blowing the details that have got into it. I want you to tell me ke ye jo 14 saalon mein tumne khud dekha hai Indian television ko apne aap mein aate hue, you know, coming into its own. Yes. I feel very proud today sitting here with you discussing this. Thank simply you. Because kahin na kahin actors jo television ke sath jude the उन्होंने किस हालात में शूट किए हैं या किन yes. हालात में शूट किए हैं कितने रैपिडली शूट किया है वर्सेस आज उतना ही प्रेशर है लेकिन आई फील द थोड़ी सी और आई डोंट नो थोड़ा सा फैल गया है नो थोड़ा सा बजट शायद बेहतर है एक्टर्स भी शायद लाइफ बेहतर है तो इस चेंज के बारे में क्या कहोगे कि हु हैज बिन रिस्पॉन्सिबल आपके हिसाब से ओके सो आई थिंक टेलीविजन इज नॉट व्हाट इट यूज्ड टू बी ठीक है एंड देर आर बिगर देर हैव बिन बिगर शोज वो क्योंकि कहानी माइथोलॉजिकल थी या यू नो आप उससे पहले यू नो हम लोग का एक एरा था उड़ान जैसे शोज का यू नो एरा था सो एराज कीप चेंजिंग एज एन एक्टर हु स्टार्टेड ऑफ विद टेलीविजन एंड इज हैज ऑलवेज मेड श्योर दैट टेलीविजन हैज बिन द बैकबोन ऑफ माई करियर थिंग्स हैव चेंज्ड अ लॉट ओके Remunerations are better, reach is better. You know, पहले television को इतना you know अच्छी light में नहीं देखा जाता था उसको regressive बोलते थे या फिर you know something that people don't really focus on. There was a huge gap between films and television. जो अब धीरे धीरे कम होता जा रहा है I think it's always the reason for change has always been the public that is watching the audience when they demand change there has to be change a big change has happened during the COVID because aap television pe nayi programming nahi dekh rahe the to bahut sare jo log jinhone kabhi OTT try nahi kiya tha wo log they were forced to go on to OTT they saw what was happening over there and then they came and demanded the same out of Better. Television And so that is exactly what you know when something like that happens and the result is a show like Teresh Mein Ghayal where we've been told ki no it is you do what you feel is right so that's when if somebody asks me kyun isme ye gimmicks kyun nahi hai kyunki hame chahiye nahi the now we are in a position to say ki now no because this is what we want to make and this is the right time to make a show like this amazing you know kyunki humne OTT ki baat ki I must say that my Instagram DMs and my Twitter has blown up in the last 24 hours maine sirf ek photo lagayi Karan Kundra ki yaar mera nahi blow up ho raha hai ek aapko to main aapki dalta hu and one of those questions and 7000 sawal aaye hain dosto kal raat ko main so hi nahi hu aapke sawalon ko dekhte hue but one of those questions you know kept popping up saying that you know kya aap OTT genre mein interested hain as a platform do you look at OTT as different from television or usme you know kya opportunities hain are you attracted towards OTT right now absolutely why not but see again my point is why do we differentiate between films OTT and television ye sawal hi kyun puchna jab main karta hu to main ye sawal nahi puchta hu ki main film kar raha hu ya main OTT kar raha hu I have done films I have done television I have done fantastic shows on OTT I have done regional cinema मैंने hosting की है मैं उस वक्त ये सवाल नहीं पूछता हूँ तो मेरा जो approach है वो अच्छे काम को लेके है
I started with my OTT show in 2018-19. We've been doing films. So this disparity जो लोगों के दिमाग में ये एक impression है जो कि बहुत पुराने era का है. मैं अभी थोड़े दिन पहले भी ये बात कर रहा था कि किसी ने पूछा कि आप क्या ब्रेक लेना चाहते हैं फिल्म्स करने के लिए, तो मैंने बोला कि आज की डेट में अगर किसी डायरेक्टर को लगता है कि करण एक अच्छा एक्टर है और उसे इस फिल्म में कास्ट करना चाहिए या फिर OTT में कास्ट करना चाहिए या फिर TV में कास्ट करना चाहिए, वो ये नहीं देखेंगे कि मैं क्या करता हूँ, वो ये देखेंगे कि मेरा इम्पैक्ट क्या आता है. बिल्कुल. जब अनीस भाई ने मुझे मुबारक के लिए कास्ट किया था तो ही वॉन्टेड वॉट आई लुक लाइक. इनफैक्ट मेरा ऑडिशन भेजा गया था क्योंकि मैं अवेलेबल नहीं था एक महीने के लिए, मैं MTV का शो शूट कर रहा था. सो आई थिंक टाइम्स हैव चेंज्ड. एक्टर्स आर नाउ फोकसिंग ऑन देयर ब्रांड वैल्यू कि व्हाट डू यू ब्रिंग ऑन टू the table when it comes to maybe the numbers, yeah, or what do you bring onto the table as the character. So I think wo zamane change ho gaye hain. Change ho gaye. Theek hai, fantastic. Yeah. Of course Karan, you have been relevant for 14 years aur ye bahut badi baat hai aur ye main apni audience se bhi kehna chahungi, for an actor to start off, and I really want to underline this, you came literally from nowhere. एंड आई थिंक उसी वजह से एक मोहब्बत, एक रिस्पेक्ट, यू नो, एक जो फैन फॉलोइंग है, बिकॉज आज भी यू नो यू नेवर डिसअपियर्ड. क्या वो शिद्दत है, मोहब्बत है, मेहनत है, क्या है? आई थिंक ये ना एक जुनूनियत की जैसी चीज़ है. यू नो इसको हम When I जब हमने कितनी मोहब्बत किया उसका पहला सीज़न, दूसरा सीज़न बहुत हिट हुआ, एंड उसके बाद मैंने जाके एक क्राइम शो होस्ट कर लिया कॉल्ड गुमराह. ये पागलपन था बिकॉज उस टाइम पे जो लोग मुझे मिलते थे वो कहते थे कि डूड यू शुड बी चार्जिंग 1 लाख अ डे एंड यू शुड बी डूइंग सम बिग, कोई बड़ा शो करना चाहिए कि पर मेरे को मज़ा ये करने में आ रहा है, ये किसी ने नहीं कहा ये मैं करूँगा. तो हमने गुमराह किया आउट ऑफ नोवेयर. हम लोग अपने मेरे घर पर बैठ के लिखते थे हमने कैसे शूट किया, हमने कैसे, इट बिकेम एन ओवरनाइट थिंग. गुमराह वाज वन ऑफ माय फेवरेट शोज. फिर जब वो हुआ तो हाँ, अब मैंने रियलाइज़ किया कि अब MTV के पास जाना है. फ्रॉम देयर आई वेंट बैक टू डूइंग पंजाबी फिल्म्स बिकॉज माय पेरेंट्स आर वेरी हैप्पी कि यार ये पंजाब में रहता है, पंजाबी फिल्में करता है. तो वो किया. आई हैव डन व्हाटएवर आई हैव फेल्ट दैट मेक्स मी हैप्पी एंड आई थिंक दैट रिफ्लेक्ट्स बिकॉज इफ आई एम हैप्पी डूइंग समथिंग दैट ट्रांसेंड्स इनटू व्हाट द ऑडियंस इज वॉचिंग एंड दे एंजॉयिंग what I am doing. थोड़ा luck भी हो सकता है क्योंकि now when I look back and I was like यार इस point पे कोई पागल ही होगा जो ये छोड़ के ये करेगा. I have done that. And I don't regret क्योंकि अगर यही होता तो अगर मैं अपना call center आज चला रहा होता तो I'm sure कि with the way things have gone in the past you know say 15-16 years and how my contemporaries have done, I would have been probably $500 million dollars का. तो crypto king होते तुम अब तक. बहुत कुछ हो गया था because my friend who started off with me, my best friend, वो he sold off his company for 700 crores. So I don't regret because I am having fun. I am having way more fun than what I would have been क्योंकि वहाँ पे 24 घंटे ऑफिस में बैठा होता था. Oh my God! Of course, you've also been in the news always because. All right. For good or for bad. No, I would say for good. For whatever reasons. Simply because लोगों ने बहुत personal life को भी appreciate किया है, follow किया है, पसंद किया है. But मेरी एक observation है, and this is personal observation. I feel that as a human being, you're very attracted to women who've been, you know, strong. एंड सक्सेसफुल तो एक बाई प्रोडक्ट होता है, आई वुडन्ट से सक्सेसफुल, बट जिनका अपना खुद का एक माइंड हो, क्या ये कहना सच होगा? आई थिंक आई हैव बीन रेज्ड बाय अ क्वीन, देन हाउ विल आई नॉट बी अट्रैक्टेड टू समबडी हु हैज दोज वैल्यूज इन देम. मेरी तीन बहनें हैं, मम, आई हैव सीन हर, यू नो शी स्टिल सेविंग लाइव्स, यू नो, एंड आई थिंक आफ्टर टेकिंग अ ब्रेक टू रेज हर किड्स she went back into medicine, studied again, gave her tests again, went to the US and started working again. At that age, it is difficult. And so I don't, when I look at a girl and you know, the first thing that impresses me is not her looks or you know, it's always about how much substance this girl has, because
that is what is something that you will be attracted to for the rest of your life. Yeah, and I kind of always wanted to say this to you, lekin mujhe laga ke, you know, I will only say it in front of three cameras. we must take the questions of the fans, kyunki unhone itne mohabbat se hame sawal bheje hain. So the first one, of course, Amrita ki taraf se, it's been 1 year of you coming out of the Big Boss house. Yes. Kaun se changes hain, you know, is ek saal mein? And do you like who you are post that? Does it change you in any way as a human being? Of course it does. A show like Big Boss will definitely, definitely change you for life, because there's a lot of clarity. A lot of clarity. आप जब बिग बॉस के घर में होते हो तो आपके आपको इन्फ्लुएंस करने के लिए आपके दोस्त या आपकी फैमिली या आपके यू नो मैनेजर्स या पीआर पीपल आर नॉट देयर. यू आर टेकिंग डिसीजंस ऑन योर ओन. आप किसको पसंद करते हो, कैसा दोस्त आपको अच्छा लगता है, कैसे आपकी लिमिट क्या है, आप किस हद तक कम्पीट करोगे और किस हद तक आपके एथिक्स बाहर आ जाएंगे, सब चीज़ें बाहर आ जाती हैं. अमेजिंग. एंड आफ्टर दैट इट इज़ वेरी वेरी ईजी. सो उसके बाद अगर जो भी मैंने डिसीजंस भी लिए हैं, लाइक फॉर एग्जांपल डांस दीवाने जूनियर्स और लॉकअप और फॉर मैटर ऑफ फैक्ट तेरे इश्क में घायल, हैज़ बिन बिकॉज ऑफ ऑल द क्लैरिटी दैट आई हैव गॉट थ्रू स्पेंडिंग सो मच टाइम विद माई सेल्फ. एंड यू नो इट्स बिग बॉस इज लाइफ सिम्युलेटेड ऑन अ फास्ट पेस. सो अगर यही 2 साल पहले फॉर एग्जाम्पल अगर तेरे इश्क में घायल में फंसा होता तो शायद मैं किसी अलग तरीके से सोचता. बट व्हेन दिस शो केम टू मी आई न्यू इट देन एंड देयर वेदर आई वांट टू डू इट वेदर आई डोंट वांट टू डू इट. सो ऑल द अदर स्टफ दैट आई हैव नॉट डन आई न्यू आई डोंट वांट टू डू इट. बिल्कुल. सो वो क्लैरिटी आ जाती है. लाइफ चेंजेस, ऑफ कोर्स लाइफ चेंजेस. एंड इट्स नॉट जस्ट अबाउट द पॉपुलैरिटी. ऑफ कोर्स यू नो आई एम हियर बिकॉज ऑफ द पॉपुलैरिटी, अदरवाइज व्हाई वुड आई बी सिटिंग हियर एंड डूइंग दिस. बिल्कुल बिल्कुल. बट यू नो एग्जैक्टली व्हाट यू वांट एंड व्हाट्स गोना हेल्प यू एंड व्हाट्स नॉट गोइंग टू हेल्प यू. दैट्स अ ग्रेट पर्सपेक्टिव. अंजलि के साथ साथ बहुत हैं जिन्होंने कहा, पहले तो जेसिका को हाय बोल दो, बिकॉज जेसिका ने 10 बार बोला हाय. जेसिका, J-E-S-I-K-A. जेसिका, व्हाट्स अप. अंजलि एंड अ लॉट अदर्स. ऑफ कोर्स हम फरवरी के महीने में मिल रहे हैं जी, तो इट्स द मंथ ऑफ लव. इज द मंथ ऑफ. तो सीधे पूछ लिया कि कोई प्लान्स है वैलेंटाइंस डे के. 13th फरवरी रात को 9 से 10 बजे मंडे, 14th फरवरी रात को ट्यूसडे रात को 9 से 10 बजे इश्क तेरे इश्क में घायल, ओनली ऑन कलर्स. नॉट बैड. और आप लोगों के पास भी कोई किसी और प्लान बनाने की इजाज़त नहीं है, आप लोगों को भी घर बैठ के तेरे इश्क में घायल देखना है 9 से 10. ये लोखंड वाला का नोलन कहाँ से आया है? लोखंड वाला का, ओ माय गॉड, दैट इज अ पू. सो आई लव राइटिंग. Okay, I write and I direct and yeah. Apu is my, I think Apu nahi bheja hoga. So Apu ne bheja hoga, lekin Soumya on passive mode, mist in the wind, says so his team has always been in awe of his direction skills. Yes. And call him Lokhandwala ka. Nolan, kab direct karoge? Because koi choti si cheez hoti hai na, main usko aisa matlab usko kar deta hoon, and they're all like cinematic ho jata. Nahi matlab cinematic, and I'm like, dude, you have to you know surprise the audience, and you can't, you know, got to break the neck of the script, and you know they'll be like in awe, and he's like, abe hum real chocolate ki reel hai khatam karega Lokhandwala ke Christopher Nolan. And I'm like, acha theek hai. Very thoda Tarantino bol dete to. It is fantastic. Iske sath, of course, you've got I have a question. Please, mera bhi sawal hona chahiye, mera interview hai. What surprises me the most is that Shiddat Mohabbat. Is interview ka main strap line rakhna chahta hu. Shiddat, Mehnat, Mohabbat. Yeah. Okay, because that's what I feel when I see you. These are the three words that in order in the correct order. Yes. Even though you guys have such crazy schedules, I live for those times जहाँ पर पैकअप के बाद तुम दोनों एक दूसरे को मिलते हो. ये ज़रूरी है ये वक्त, बिकॉज आई नो दैट यू गाइज आर डूइंग 2 AM, 3 AM, लेकिन यू मेक टाइम फॉर दैट. यार एग्जॉस्ट नहीं हो जाते? मोहब्बत और एग्जॉशन एक दूसरे के साथ कैसे जाते? हाउ कैन पीपल हु आर सो बिजी मेक टाइम फॉर लव? मुझे बताओ, हाउ कैन दे नॉट? It's as simple as that. Life will be terrible if you don't. और करना क्या है life में? If you think कि pack up करने के बाद you should be going and doing some other things rather than this, then there's a problem. Correct. It's simple. It's simple. It's beautiful. Of course, if there was a biopic on your life, क्या हो गया?
भी कौन माय लाइफ ओके ऑलराइट नहीं हंसी क्यों मुझे बताओ बिकॉज आई डोंट नो हाउ आई मतलब यू नो यू आर लाइक क्या मैं सुभाष चंद्र बोस हूँ बेसिकली नहीं मतलब मैं कौन हूँ मेरे फैंस आई रियली रिस्पेक्ट द फैक्ट दैट यू गिव मी सो मच लव एंड इतना इतना आप लोगों को लगता है कि शायद मेरी लाइफ पे बायोपिक बनना चाहिए पर कोई नहीं बनाया कोई नहीं आई मीन बन सकती है आई एम जस्ट लेटिंग सरन ऐसा कुछ करूंगा बड़ा सा कौर ब्रोका या सरनप्रीत कौर ब्रोका वी नो व्हाट मैटर्स शुड बी दैट यू शुड बी हैप्पी इन योर ओन वर्ल्ड लेकिन फिर भी क्या हम एंगेजमेंट या शादी 2023 में एक्सपेक्ट कर सकते हैं तेरे इश्क में घायल स्टार्ट्स 13th February रात को 9 बजे ओनली वन कलर्स अरे लेकिन ऐसी अफवाह मैंने सुनी है कि मार्च में हो रहा है कुछ मेरा नाम ही करण अफवाह कुंद्रा है मैं जहाँ जाता हूँ मेरे बारे में अफवाहें शुरू हो जाती हैं अभी अभी तो अभी यूज टू हो गया है बट आई थिंक वही मैं बोल रहा हूँ कि उसका नागिन खत्म नहीं हो रहा मेरा तो अभी शुरू ही हुआ है मैं तो अभी घायल हुए हूँ देखो आगे तो कौन करेगा देखो हम ये सारी चीज़ें ना हम ये कैमरा पे आते हैं और हाँ। फिर बाद में अगर मार्च में हो गया ना कुछ तो फिर मैं आपको कैसे पता कि कुछ हुआ है या नहीं हुआ है ओहो हो, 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 हो क्या पता हो गया ट्रेंडी इंटरव्यू ओह माय गॉड दे कुड बी और दे कुड नॉट बी हेक्टिक स्केड्यूल की बहुत सारे सवाल हैं फैन गर्ल्स के लिए कोई मैसेज है क्रेजी यू गाइस आर क्रेजी क्रेजी एंड आई लव इट थैंक यू ही रियली लव्स इट अगेन द सेम थिंग मोस्ट ऑफ देम वांट टू नो के टाइम वैलेंटाइंस डे कैसे मनाओगे ऑल ऑफ दैट हां आई फिल्म सिटी एंड व्हेन इज लॉकअप सीजन 2 हैपनिंग और क्या आप फिर से जेलर बनोगे बिकॉज आई फील दैट फैंस चाहते हैं कि तुम उन्हें जेल में डालो In a very right. cool, cute right. way, you know? Yeah, there's nothing cute about that. Arrest me, jailer. Arrest me. I think, see again, for me, it was a one-day thing. Yeah. That I just went and did the way I wanted to Lekin do it. Lekin kya impact tha uska? Yes, it became... So, I think for me, that is something that I've achieved. You know, aur wo agar... दोबारा होता है देन ऑफ कोर्स वील गो इन एंड डू समथिंग एल्स बट शुडंट देयर बी मोर थिंग्स कमिंग इन एंड मी यू नो एज आई सेड क्लैरिटी इतनी अभी क्लियर है मेरे दिमाग में कि मुझे अभी आई नीड टू हैव फन यू नो एंड आई एम हैविंग अ ब्लास्ट शूटिंग दिस शो फॉर सम रीजन अ लॉट ऑफ पीपल वांटिंग टू आस्क यू अपना खुद का पॉडकास्ट शुरू कर रहे हो क्या ये पॉडकास्ट की क्या बात है लोग कितना एक्साइट क्यों हो रहे हैं सो आई लव हिस्ट्री आई लव हिस्ट्री टू द पॉइंट वेयर आई विल कम एंड आस्क यू डू नो व्हाट डू नो वेयर फ्लिप साइड केम फ्रॉम यू नो वी से विल सी ऑन द फ्लिप साइड इट कम्स फ्रॉम विनाइल यू नो दोज रिकॉर्ड्स यूज्ड टू फ्लिप इट द डीजेज यूज्ड टू फ्लिप इट एंड सो आई लाइक दीज क्वर्की लिटिल थिंग्स एंड यू नो एंड तेजा इज मैड मतलब वो परेशान हो गई यार हर चीज के पीछे हिस्ट्री मत निकाला कर यार बस हो गई मेरी ट्रिविया किंग है करण या आई जस्ट नो थिंग्स आई लाइक आई ड्रिंक वाइन एंड आई नो थिंग्स वो वाला था ना आई जस्ट हैपन टू नो थिंग्स बिकॉज दीज थिंग्स रजिस्टर वेरी इजिली एंड एज आई सेड अगर आप मेरी यूट्यूब की हिस्ट्री पे जाके देखोगे यू विल बी लाइक ये भैया करता क्या रहता है कहाँ कहाँ घूम रहा होता है मैं कभी फ्यूचर में होता हूँ कभी मैं 800 साल पीछे होता हूँ कभी मैं पॉलिटिक्स सो जियो पॉलिटिक्स हिस्ट्री इज समथिंग दैट आई रियली लाइक एंड आई कैन टॉक अबाउट इट अलॉट उन्होंने कहीं कहीं पे मेरे को देखा हुआ करते हैं एंड देयर लाइक अ पॉडकास्ट करो तो तेरे इश्क में घायल को मेरा चाचा शूट करेगा वैसे यही सब आने हैं पॉडकास्ट से नहीं आने हैं किश्त दे दिए ऑफ टर्निंग पॉइंट तुम्हारी जिंदगी का क्या था तुम्हारे हिसाब से देयर हैव बीन अ लॉट ऑफ टर्निंग पॉइंट्स बाप रे आई थिंक द फर्स्ट टाइम आई फेल्ड was my turning how cool favorite actor bahut sare hain I'm a Libran I can't have favorites as such I will ha matlab wo Robert De Niro wo kahan se shuru hoga matlab Marlon Brando se shuru hoga aur chalte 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 kahan tak pahunch jayega desi growing up wala actor oh my god like I can tell you like so much about so many people I will never have a favorite okay In your career, you would like to dash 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 complete the sentence. क्या करना चाहेंगे? Kick ass. करण के हिसाब से the most important thing in a relationship. I think happiness. Mm-hmm.
peace. Mm-hmm. You have to be each other's calm. You know, you can't come back to explosion. Mm-hmm. You have to come back to you get attracted. You run to your calm, right? Yeah. So if there is anything else other than that, and I'm not talking about little fights, wo bahut important hai. Choti moti ladaiyan roz honi chahiye, maza aata hai. But at the end of the day, sukoon hona chahiye. Sukoon bahut important hai. Sukoon. Last film you watched in the theater? Avatar. Oh, okay. Haan. So not that long ago. Abhi. Aur wo bhi pata kaun se wo jo le gayi mere ko 5D ka wo tha wo jisme wo cheeze bhi hilti hain. My God, I'm sorry, but oh my God. कोई एक्शन फिल्म मत देख लेना, उसमें ऐसे पॉपकॉर्न जुड़ते हैं, उसमें सब कुछ होता है. मेरा सर घूम गया था बाय द एंड ऑफ इट. मैं ये मूवी दिखाने लाई है कि मेरे को टॉर्चर करने लाई है. पॉइंट क्वाइट पॉसिबल टॉर्चर करने लगती है. सुबह सुबह उठते क्या करते हो? चाय मंगाते हो? बनाता हूँ. खुद बनाते हो? क्यों ट्रस्ट करना किसी पे? इज अ गुड बॉय, बट आई थिंक अब मैंने उसे खा दिया है. अच्छा, तुम्हारी चाय कैसी होती है? उसमें अदरक क्या होता है? मतलब everybody has a specific chai. हाँ, bro. अदरक. No, I am like a tea connoisseur. तो मतलब मेरा वो I can मतलब mood के हिसाब से, मौसम के हिसाब से, humidity के हिसाब से सब कुछ change होता रहता है. यार तुम बड़े शौकीन हो. मतलब मैं अभी कश्मीर गया था तो वहाँ से भी चाय लेके आया हूँ. उसको फिर मैंने अपने इधर के blend के साथ mix किया ना, I've created a new blend. Oh my God. Would it be right to say कि तुम शौकीन हो? मैं पंजाबी है ना. एक तो मैं पंजाबी, ऊपर से मैं आखिरी में पैदा हुआ, ऊपर से 3 महीनों के बाद एक लड़का पैदा हुआ. एंड बाय द टाइम आई वॉज बॉर्न माई पेरेंट्स हैड गिवन अप कि ठीक है अभी पहली को डॉक्टर बना दिया, दूसरी साइकोलॉजी कर रही है, तीसरी बड़े होकर MBA करेगी, ये हो जाएगा तो जो करेगा ठीक ही करेगा. हो गया अभी उनका भी शौक खत्म हो गया था पेरेंटिंग का. आई थिंक दे गिवन अप. सो दे लाइक ठीक है हो जाएगा, सब बढ़ गए तो ये भी हो ही जाएगा. व्हिच इज व्हाई दिस इज इंटरेस्टिंग. वन एक चीज जो बिल्कुल पसंद नहीं है खाने में. खाने में कैसे कोई चीज नहीं पसंद हो सकती किसी को भी? बट आई थिंक अभी मेरे दिमाग में नहीं आ रही. एक तो वो यहाँ पर ना वो जो सूखी मछली खाते हैं ना. हाँ वो यू नो दे हैव दिस वो कुछ बनाते हैं एट द एंड ऑफ दिस थिंग, तो उसके अंदर वो सूखी मछली डालते हैं. वो आई डोंट लाइक. ओके, वेरी स्पेसिफिक. यस, हाँ हाँ हाँ, वो नहीं खाई जाती मेरे से. हार्डेस्ट थिंग अबाउट सोशल मीडिया? द हार्डेस्ट थिंग इट्स एक्चुअली वेरी इट्स आई थिंक पीपल हु सीक रेलेवेंस आउट ऑफ सोशल मीडिया इज इट्स नॉट इवन हार्ड, इट्स पिटीफुल बिकॉज What happens on social media is far from truth. You know, it is ridiculous because I see people unke Instagram pe, they look like on top of the world, fantastic, everything is beautiful, and asliyat kya hoti hai wo hame pata hoti hai. So all these people who are looking at other people and they're like yaar kya zindagi hai iski, ghanta. Correct. Theek hai, kuch nahi hai ye sab. It is far from truth. कल अगर तुम उठे और सोशल मीडिया ना हो तो कुछ कम होगा लाइफ में? थोड़े पैसे कम बनाऊंगा बस. लव लव लव. अच्छा, दिस इज अ नाइस वन. लव आजकल, कंप्लीट द सेंटेंस. आई थिंक दिस इज द बेस्ट टाइम टू बी इन लव फॉर करण और फॉर एवरीबॉडी. ओके, एवरीबॉडी, बिकॉज पीपल आर मोर ओपन अबाउट अ लॉट ऑफ थिंग्स. पीपल स्पेशली आवर सोसाइटी, वी हैव स्टार्टेड एक्सेप्टिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स. यू नो आई मेट अ फ्यू किड्स. मैं मसूरी में हम शूट कर रहे थे तेरेश मेघाल के, मैं कुछ बच्चों को मिला जो अपने हनीमून के लिए आए हुए थे. दे वर फ्रॉम माई सिटी एंड हम लोग बात कर रहे थे. दे वर लाइक वी मेट, वी फेल इन लव, वी गॉट मैरिड. एंड आई वाज लाइक मेरे शहर में था ना ये सब? लाइक हाँ, इट्स वेरी कॉमन. आई सेड यार हमारे टाइम पर हम ये नहीं कर सकते थे. यू नो माई पेरेंट्स हैव चेंज्ड. आई सी अ लॉट ऑफ थिंग्स चेंजिंग, यू नो, एंड वी आर मोर एक्सेप्टिंग. एंड ऑल्सो आई फील अब एज इंडियंस हम लोग जो पहले बहुत वेस्ट को बहुत ज़्यादा वो करते थे ना, नाउ वी स्लोली कमिंग बैक टू आवर ओन कल्चर. यू नो थिंग्स आर कूल अगेन. धोती पहनना, कुर्ता पहनना दोबारा से cool. हम पहले कहते अरे ऐसे क्यों है, टिक्का लगा के नहीं जाते थे लोग. अरे वी स्टार्टेड एक्सेप्टिंग आर सेल्व्स. जो हम पहले आई थिंक आई डोंट नो इफ एनीबॉडी गोना गेट ऑफेंडेड बाय दिस, बट हम पहले अपने आप को थोड़ा इन्फीरियर समझते थे. बिल्कुल, ठीक है, वो चेंज हो रहा है एंड आई रियली लाइक दैट. यंगस्टर्स टुडे, हम एप करते थे यार जब हम बड़े हो रहे थे कि नहीं नहीं यार ये तो अच्छा अच्छा लंदन से मेरे भाई ने भेजा है. एंड नाउ वी आर लाइक, मैं अभी सुबह भी एक केरला से भेजी हुई शर्ट पहन के आया हूँ जिसपे पीछे वो यू नो हाथ से उस पर एक फेस बना हुआ है टर्बन के साथ. एंड लाइक वाओ. So I think that is something that I really like. Kids going back to, you know, finding our roots. And ऐसी नहीं है ये कोई 8,000-10,000 साल पुरानी सिविलाइजेशन. ये सारी सिविलाइजेशन जो बाकी हैं जिनको हम एप करते रहे ना आजकल,
if you put them in the context of the amount of time that are spent, they're a blip. You know, China, itna lamba graph hoga, India usse bada graph hoga, aur ye US jo bhi 300-400 saal pehle bana na, ye blip karke khatam ho jayega. So stop it. Follow kar rahe hain, bilkul. Yeah. Khud ki legacy. Agar duniya ke sare paise mil jaye Karan, to ek cheez jo tum duniya mein badalna chahoge? Power ji. वो तो खत्म करनी ही है. इट्स सो रिडिकुलस. आप कैपिटलिज्म में जाओ, आप डेमोक्रेसी में जाओ, आप कोई भी फॉर्मेट उठा लो, यू नो रेन करने का, आप यू नो स्टिल कहीं पर भी सोशलिस्ट भी हो, अमीर अमीर होते जा रहे हैं, गरीब गरीब होते जा रहे हैं. तो ये इट्स अ रिडंडेंट फॉर्मेट. इट्स नॉट अ इट्स यू नो अगर कोई भी ग्रुप ऑफ पीपल इकट्ठे होके बोलते हैं कि आज हम एक कंट्री बनाएंगे, हम साथ रहेंगे, उसमें अगर कुछ लोग बहुत पीछे रह जाते हैं और कुछ लोग बहुत आगे बढ़ते जा रहे हैं, देन देयर इज अ फ्लॉ. बिल्कुल. तो ये फ्लॉ जो है ये हर सिस्टम में, आप सोशलिस्ट में चले जाओ, कैपिटलिस्ट में चले जाओ, आप मोनार्की में चले जाओ, आप कहीं भी चले जाओ, ये प्रॉब्लम है. सो आई थिंक अब मैं कुछ बोलूँगा तो वो बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाएगा, बट द प्रॉब्लम हियर इज दैट नथिंग इज वर्किंग टू सॉल्व पॉवर्टी. अभी आप देखो पाकिस्तान में क्या हाल हो रहा है, बॉम्ब ब्लास्ट हैपनिंग, यू लुक गो टू अफ्रीका, लुक एट हाउ व्हाट व्हाट्स हैपनिंग, इट्स नॉट वर्किंग. सो इफ आई गेट द एंटायर वर्ल्ड्स मनी, आई विल फर्स्ट ऑफ ऑल कैंसिल द आइडिया ऑफ हैविंग कंट्रीज, आई विल इरेज ऑल बॉर्डर्स एंड आई विल पुट अ बैन ऑन रिलीजन. सॉरी. All right, Karan Kundra for president, ladies and gentlemen. No, no, no. अच्छा ये तो. I'll lose all my hair by the end of it. आखिरी सवाल. Yes. तेजु की best quality. Oh, it's also the most irritating thing about her. A little too true. You know her. She doesn't think. Yes. वो नहीं सोचती है. वो उसके दिमाग में जो होता है, वो diplomacy zero. फिल्टर जीरो, कुछ भी बोलती है वो, ठीक है. एंड दैट इज हर बेस्ट एंड यू नो ऑल्सो द मोस्ट इरिटेटिंग क्वालिटी. सो इफ आई आस्क हर, बेब हाउ वाज माय शॉट, फक कॉल. अरे कॉम्प्लीमेंट ही कर देना, इट्स अ बैड शॉट, व्हाई डिड यू डू दैट. आई सेड ओके सॉरी, एम आई लुकिंग गुड. आई वाज लाइक नेक्स्ट टाइम इफ माय मम आस्क समथिंग, प्लीज आंसर द वे आई वुड आंसर. So yeah, I think she's horribly, horribly honest. Honest. And that is also the best part about her. But you're also not horribly, but definitely honest. No, I'm very diplomatic. I'm a Libran. But the point is, I'm a little not scared to. Like I have told my friends, my loved ones, मुझसे advice मत लेना, ठीक है? क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलूँगा. मेरा ना एक वो है कि मैं बोल दूंगा. तो मैं इसीलिए जब भी कोई मेरे पास आता है तो वो सड़ सड़ के चले जाते हैं कि कैसा आदमी. तो मैं कि मत आओ ना फिर, सड़ सड़ के, क्योंकि आई एम नॉट गोना शुगर कोट थिंग्स. मैं मुंह पे बोल दूंगा मुझसे मत, जो मुझे लगता है. करेक्ट. ठीक है. एंड आई एक्सपेक्ट कि हाँ तुम थोड़ा शुगर कोट कर सकते हो. अब खराब है ना, मैं खुद बोल देता हूँ फिर मेरे को कोई. मुझे तो नहीं लगता कि इंटरव्यू में डिप्लोमेटिक रहे हैं. एंड फॉर दैट आई रियली वांट टू थैंक यू ऑनेस्टली. बहुत वक्त से बैठना था, बातें करनी थी. और कहते हैं ना कि हर इंटरव्यू का वक्त आता है. एग्जैक्टली. आई रियली वांट टू थैंक ऑफ कोर्स तेरे इश्क में घायल, जिसकी वजह से आज हम मिले हैं. एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट एंड आई होप दैट दिस शो ट्रूली गिव्स यू एवरीथिंग यू वांट. थैंक यू सो मच. बहुत बहुत शुक्रिया मेरे शो पर आने के लिए करण. लवली. थैंक यू फॉर हैविंग मी. थैंक यू सो मच. बाय गाइस. We did the Karan Kundra interview. Okay, we did it. It's done. Ho gaya. Coffee. Khush ho tum log abhi. Bye. हाय, दिस इज़ करण कुंद्रा. और आज हमने रोहिणी के साथ बहुत सारी बातें की और बहुत सारी थोड़ी बहुत कंट्रोवर्शियल बातें भी बोल दी है मैंने. बट दिस वॉज लॉन्ग ड्यू और फाइनली आज हमें ये मौका मिला है. सो डू चेक आउट द वीडियो, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड थ्रो ऑल द लव दैट यू हैव टुवर्ड्स दिस वीडियो. ओनली दिस वीडियो में, बाकी भी.